आज की डेट में ये जेल एक हेरिटेज साइट है और टूरिस्ट्स इसे देखने बहुत दूर दूर से आते हैं। इन्हीं में से एक था तरुण, जो अपनी फोटोग्राफी के प्रोजेक्ट को कंप्लीट करने सेल्यूलर जेल गया। इस जेल में हमारे देश की आजादी के दौरान क्या क्या हुआ था हम सोच भी नहीं सकते। तरुण ने वहां जाते के साथ ही एक गाइड को अपने साथ ले लिया ताकि उसे जेल घूमने में कोई दिक्कत ना हो और कोई भी इंफॉर्मेशन वो मिस आउट ना करे। सबसे पहले गाइड ने उसे हैंगिंग रूम दिखाया, जहां कैदियों को फांसी की सजा दी जाती थी। पूरे जेल के कंपैरिजन में यह जगह काफी ठंडी थी। तरुण ने वहां बहुत सारी फोटोग्राफ्स क्लिक करी और उसके बाद वहां से निकल ही रहा था कि पीछे से एक आवाज आई। पीछे पलटा तो उसे हवा में उड़ती हुई जरा सी धूल दिखाई दी। इसके बाद गाइड तरुण को ले गया टॉर्चर रूम, जहां उस जमाने के टॉर्चर को आज के लोगों को समझाने के लिए पुतले रखे हुए थे। तरुण को इस कमरे में सड़ी हुई महक आ रही थी, इसलिए उसने तुरंत पिक्चर्स क्लिक करी और गाइड से पूछा कि यह महक कैसी है। गाइड ने कहा, पता नहीं सर, चलिए इस कमरे से बाहर चलते हैं। जैसे ही उन्होंने कमरे से बाहर कदम रखा, तरुण ने एक आवाज सुनी जो गाइड को सुनाई ही नहीं दी। टॉर्चर रूम के बाद गाइड ने उसे सेल्यूलर जेल का ग्राउंड दिखाया। चिलचिलाती धूप में यह खाली मैदान रेगिस्तान जैसा बेजान लग रहा था और इसी सूखे हुए मैदान से तरुण को एक आवाज सुनाई दी, जो इस बार गाइड ने भी सुनी। यह आवाज ऐसी थी मानो कई लोगों को बेड़ियों में जकड़ कर रखा गया हो और वो मैदान में काम कर रहे हों। इस बार गाइड ने तरुण से कहा, सर, जिन आवाजों को हमेशा के लिए इस जेल ने दबा दिया वो कभी तो खुलकर सामने आएंगी ही ना। तरुण उसकी बात कुछ समझ नहीं पाया। सवाल पूछने के लिए उसने अपना मुंह खोला कि गाइड ने कहा, चलिए आपको कैदियों के कमरे में ले चलता हूं। यह कैदियों का कमरा एक काल कोठरी थी, जहां सिर्फ अंधेरा ही अंधेरा था और रोशनी और सांस लेने के लिए इस काल कोठरी की छत पर एक छोटा सा छेद बना हुआ था। यह कमरा भी फांसी वाले कमरे की तरह ठंडा था और यहां भी सुनाई दे रही थी एक आवाज, जैसे कोई दीवार को खुरच रहा हो। तरुण ने फ्लैश ऑन करके इस कमरे में भी फोटोग्राफ्स खींची और एक आखिरी तस्वीर के रूप में उसने उस गाइड के साथ अपनी एक सेल्फी खींची। होटल आकर तरुण फ्रेश हुआ और डिनर करके उसने कैमरे के एसडी कार्ड से सारी फोटोग्राफ्स अपने लैपटॉप में ट्रांसफर करी। तरुण के क्लिक किए हुए फोटोग्राफ्स एक अलग ही कहानी बयान कर रहे थे। हैंगिंग रूम में ली हुई तस्वीरों में फांसी का फंदा हर एक फोटो में पिछली फोटो से नीचे था और आखिरी फोटो में फांसी पर चढ़ाने के लिए जिस लिवर का इस्तेमाल होता है वो बाएं से दाईं तरफ था। अगली फोटोग्राफ्स थी टॉर्चर रूम की, जहां हर एक फोटो में टॉर्चर रूम में रखे हुए पुतलों के चेहरों के एक्सप्रेशंस बदल रहे थे। तरुण को अपनी ही क्लिक करी हुई फोटोग्राफ्स पर यकीन नहीं हो रहा था। उसने आगे देखना शुरू किया। अगली तस्वीर थी उस ग्राउंड की, जो उस चिलचिलाती धूप में तो बेजान दिख रही थी, पर तस्वीरों में जमीन पर काफी लोगों की परछाइयां दिख रही थी। इन परछाइयों को देखकर लग रहा था जैसे इनके हाथ और पांव बेड़ियों से बंधे हुए हों। अगली तस्वीरें थी काल कोठरी की,
जहां तरुण को दीवार पर किसी के खुरचने की आवाज सुनाई दी थी। और इन्हीं तस्वीरों में था उसके सवाल का जवाब। दीवार पर खुरच कर जो लिखा गया था वो सिर्फ एक शब्द था, पर उसे डराने के लिए बहुत था, क्योंकि दीवार पर उसका नाम लिखा था, तरुण। इन सारी तस्वीरों का संबंध तरुण इन पिक्चर्स को क्लिक करते वक्त उसकी सुनी हुई आवाजों से कर पा रहा था। कुछ आवाजें तो उस गाइड ने भी सुनी थी। जब यह ख्याल तरुण के दिमाग में आया, उसने तुरंत अपना फोन निकाला और उस गाइड के साथ क्लिक की हुई सेल्फी ढूंढने लगा। तस्वीर को देखते के साथ ही तरुण के दिमाग में गाइड की कही हुई एक बात याद आ गई। सर, जिन आवाजों को हमेशा के लिए इस जेल ने दबा दिया, वो कभी तो खुलकर सामने आएंगी ही ना। तस्वीर में तरुण को अपने साथ कोई गाइड नहीं, उस गाइड की जगह एक पुराना अंग्रेज अफसर दिखाई दे रहा था। यह सब कुछ तरुण की समझ से परे था। वो अपने इन सारे सवालों का जवाब ढूंढना तो चाहता था, पर उसके लिए उसे रात भर इंतजार करना पड़ेगा, क्योंकि जेल अब सुबह ही खुलेगी। इतना सब कुछ देखने के बाद तरुण की नींद उड़ गई थी, इसलिए उसने नींद की गोली ली और सोने चला गया।